अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं तमाम दोस्त खैर और आफियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं भैंस के कारोबार के बारे में, बुफेलो के कारोबार के बारे में, डेयरी फार्मिंग के कारोबार के बारे में। अगर आप डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं, भैंसें पालना चाहते हैं और किस तरह से भैंसों से पैसा कमा सकते हैं, ये सारी तफसील इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, हम कैलकुलेशन करेंगे कि किस तरह जो है ना आप डेयरी फार्मिंग से, भैंस से जो है ना डेयरी फार्मिंग करके पैसे कमा सकते हैं। सबसे पहले बात यह है कि आपने एक भैंस खरीदनी है जिसकी कीमत 2.5 से 3 लाख होगी। एक एवरेज भैंस, ना बहुत अच्छी होगी ना बहुत माड़ी होगी। मैं आपको बता दूं, वो एवरेज आपको 5 लीटर एक टाइम का दूध देगी, यानी कि 10 लीटर डेली का दूध देगी। दूध की कीमत हर जगह पे इससे ज्यादा है, कम नहीं है, 160 रुपए लीटर है। अगर आप एक भैंस लेते हैं तो उसकी दूध की कीमत 160 रुपए पर लीटर है। डेली का वो 10 लीटर दूध देती है, वो 1600 रुपए का हो गया। अब आप अंदाजा कर लें, एक भैंस 1600 का डेली का दूध देती है और वो तकरीबन 48,000 रुपया बनता है एक महीने का। 48,000 में से अगर आप उसका जो है ना इस तरह करें, चलो 1600 का डेली का दूध देती है तो 800 रुपये आप लगा लें। 800 रुपये वो एक्सपेंस हैं उसके। 400 वो एक टाइम खाती है, 400 दूसरे टाइम खाती है। 800 रुपया डेली का खाती है और वो जो है ना दूध देती है 1600 रुपये का। आपको तकरीबन डेली का 800 रुपया बचत होगी। ये भी मैं आपको बहुत कम बता रहा हूँ, 1000 रुपया भी हो सकती है कि डेली का ये आपको 1000 रुपया बच जाए, लेकिन हाफ पे तकसीम कर देते हैं कि हाफ जो है ना ये खा जाएगी, हाफ इसकी बचत होगी, तो वो 800 रुपये बनते हैं। 800 को अगर आप 30 से मल्टीप्लाई करें तो 24,000 रुपया बनता है। मुझे बताएं, कोई भी बिजनेस 2 से 2.5 लाख वाला बिजनेस आपको 24,000 रुपया मन दे सकता है? नहीं दे सकता। और इसका एक प्रॉफिट और भी मैं ये बता दूं, इसने जो है ना बचत देनी है। एक बच्चा जब इसने देना है, आपने 2.5 से 3 लाख रुपए की जो बुफेलो लेनी है, भैंस लेनी है, उसमें आप ये अंदाज़ा कर लें उसके साथ एक बच्चा होगा, बछड़ी होगी या बच्चा होगा, कुछ भी जो भी होगा वो भी आपका बढ़ता रहेगा। एक साल के अंदर तकरीबन 50 से 70,000 रुपये का वो हो जाएगा। वो आपको अलहदा प्रॉफिट है। अगर आप वो कट्टी देती है जो है ना, आपकी 2 साल बाद भैंस बन जाएगी। अगर आप एक भैंस ले आते हैं तो 2 भैंसें हो जाएंगी। इस तरह ये बहुत ही प्रॉफिटेबल कारोबार है। अगर कोई दोस्त करना चाहता है या बैरून मुल्क आप मजदूरी करते हैं, कुछ करते हैं, पैसे जमा करें और पाकिस्तान आएँ और भैंसें ख़रीदें, ख़ुद घर के अंदर कारोबार करें, इनकी देखभाल करें, अपने बच्चों की देखभाल करें, आपको कहीं रुलने की ज़रूरत नहीं है, आप इसमें कर सकते हैं। अगर कोई बंदा जो है ना 2 भैंसें ले लेता है 5 लाख रुपए की, तो उसकी इनकम डबल हो जाएगी। किस तरह डबल हो जाएगी? वो जो 24,000 बच रहा था वो 48,000 बचेगा उसको, और उसके बाद उसका सारा साल ये जो है ना सीज़न चलता रहेगा। इससे उसे काफ़ी सारी बचत तो हो सकती है। वो अपना घर भी चला सकता है, जानवरों को भी चला सकता है, केयर भी कर सकता है। आप इस तरह से पैसे कमा सकते हैं। बस यही कुछ था, दोस्तों को बताना था कि अगर कोई शख्स अपना कारोबार करना चाहता है, वैसे भी कारोबार में बरकत है। नबी पाक भी तिजारत को प्रेफर करते थे, ना कि नौकरी को करते थे। नौकरी में जो है ना, नौकरी आपका जो है ना ख़ानदान नहीं पाल सकती, एक फ़र्द पाल सकती है, लेकिन कारोबार आपकी नस्लें पाल सकता है। अगर आप एक भैंस लेते हैं, उसे बढ़ाते जाएं, जितनी आपकी बचत हो उसे बढ़ाते जाएं, आप भी करेंगे, उसके बाद आपके बच्चे हो जाएंगे, आपके जानवर बढ़ जाएंगे, आप वो भी करेंगे। ये नस्लें पालने वाला बिज़नेस है। ये वो बिज़नेस नहीं है जो आप समझ रहे हैं कि बस आपके होते हुए। अगर आप नहीं भी कर सकते, आप मुलाजिम रख लें। अगर आप बूढ़े हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, मुलाजिम रख लें, मुलाजिम करते रहेंगे, उन्हें आप सैलरी दें। क्या सैलरी मिल रही है? 10 से 12,000 रुपये एक मुलाजिम को सैलरी मिल रही है, नहीं कोई उसको आप 50,000 दे रहे। इससे आपका काम चल सकता है। अगर आप काम करने वाले बने तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। बस यही कुछ था इस वीडियो में बताने के लिए। दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह निगहबान।